डीप ब्रीथ करें, लंबी सांस लो, लंबी सांस, नॉर्मल छोड़ दो, नॉर्मल छोड़ो, नॉर्मल। आ रहा हूँ कुछ ठंडा वंडा मंगवा ले, ठंडा मंगवा ले। हैं? थाई हाँ वेटेड माली मिलने मारी ना उठने में अभी के तो महसूस होने लगा, तो समझो डिस्क स्लिप हो गया। तो मैं इसी वजह से एहतियातन तौर पे मैं MRI लिख देता हूँ। दरियागंज में ना डॉक्टर PD गुप्ता से इसका MRI करा देना। नॉर्मल छोड़, नीचे डाउन को। वहाँ पे आपका 3500 रेफरेंस दे दो। हाँ, PD गुप्ता के यहाँ 9,200 का है, तो वहाँ पे 3500 का हो जाएगा। मैं सबको लॉकडाउन से पहले वाले रेट ही लेके भेजता हूँ उसको। जो बच जाए